अबे भाई अपनी फ्लाइट तो बहुत ऊपर उड़ रही है यार। हाँ भाई, वो एयर होस्टेस को बुलाना। ये घंटी बजा आ जाएगी। आ जाएगी भाई इससे। हाँ भाई। हाँ सर। मैम वैसे फ्लाइट कितने ऊपर जा सकती है? सर बहुत ऊपर जा सकती है। अच्छा ये बहुत ऊपर जा सकती है। एक काम करो ना, इसको थोड़ी सी और ऊपर ले लो। सर क्यों? अरे वो ऊपर वाले से पूछना है यार कि मेरी किस्मत में एक भी गर्लफ्रेंड क्यों नहीं लिखी। अरे मैडम आप तो जाओ, ये तो पागल है, सिंगल ही मरेगा। मैम थोड़ी सी ऊपर